दोस्तों आप भी यूट्यूब का जो वीडियो एडिट करते हो तो उस वीडियो में जो मीम्स जो नया नया जो होता है इंग्लिश का जो मीम्स होता है अंग्रेजी वाला, वो मीम्स किधर से लाते हैं? वो मीम्स मैं आपको लोग देखा मतलब आज दिखा देता हूँ कैसा डाउनलोड होता है। और नो कॉपीराइट जितना भी मीम्स, मैं आपको 4 कैटेगरी का बताता हूँ दोस्तों। जैसे मीम्स हो गया, साउंड इफेक्ट हो गया, इमेज हो गया, वीडियो हो गया, और बहुत से मतलब टाइप का वो जो फोटो हो गया, इमेज हो गया। नो कॉपीराइट मतलब इस वेबसाइट पे मिलेगा आपको A to Z। साउंड इफेक्ट एग्जांपल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी जानवर का उसको साउंड आपको चाहिए। एग्जांपल आपको कुछ मतलब कार और जीप का कोई भी मतलब साउंड चाहिए, मतलब आपको कोई भी चाहिए तो आपको मैं उसमें आप सिंपली आपको टाइप करना है, आपको A to Z आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं आज आप लोगों को मैं 4 ऐसे वेबसाइट को मतलब नाम बताने वाला हूँ जिससे आप नो कॉपीराइट वीडियो, इमेज, साउंड एंड म्यूजिक A to Z ले सकते हैं। दोस्तों म्यूजिक नहीं है, साउंड इफेक्ट है, उसी को मैं म्यूजिक बोल दिया, सॉरी। तो आप इसमें से A to Z ले सकते हैं दोस्तों, और अनलिमिटेड है, उसमें अनलिमिटेड आप कुछ भी ले सकते हैं और जितना भी ले सकते हैं और डाउनलोड करके रख सकते हैं। और आप यूट्यूब के वीडियो के लिए एडिट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम रील्स के लिए और फेसबुक के लिए, आप जो भी एडिट करना चाहते हैं आपको A to Z मतलब मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए चलिए मोबाइल की स्क्रीन पे मैं आपको A to Z में बता देता हूँ। तो आप चलिए, और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए। मेरा चैनल का नाम तो आपको मालूम ही होगा, टेक्निकल उज्जैन। तो चलिए आपको मोबाइल की स्क्रीन पे ले चलता हूँ दोस्तों। मोबाइल की स्क्रीन पे आने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, mixkit.com सर्च करना है, mixkit.com। तो मैं इधर mixkit.com आपको सिंपली सर्च करना है। mixkit सर्च करने के बाद दोस्तों आपका जो मतलब जो इंटरफेस है मतलब आ जाएगा। अब इसमें क्या बता रहा है दोस्तों, मैं आपको A to Z बता रहा हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिए, और नहीं तो बाद में आप पछताएंगे। तो मुझको मत बोलना कि भैया आपको क्यों ऐसा मतलब मिस कर दिया। तो आपको मैं A to Z बता रहा हूँ और वीडियो स्किप मत करना और A to Z देखना। तो मैं आपको समझा रहा हूँ, समझ जाइए। तो आपको इधर क्या देखना है, देखिए इधर हो गया स्टॉक फॉर वीडियो हो गया। और सेकंड में क्या हो गया, देखिए सेकंड में हो गया साउंड इफेक्ट, सेकंड में हो गया साउंड, और थर्ड में हो गया स्टॉक म्यूजिक, वीडियो टेम्पलेट। आपको जो भी चाहिए, जो भी ज़रूरत है उसमें इसमें से ले सकते हैं। और इसके डिस्क्रिप्शन में मैं दिखा देता हूँ, इसमें नो कॉपीराइट लिखा हुआ है, A to Z नो कॉपीराइट। तो एक हो गया। तो आपको सिंपली मैं दिखा देता हूँ एग्जांपल के लिए। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करते हैं, मैं साउंड इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। एग्जांपल के लिए आपको इसमें सर्च करना है। इधर देखिए, इधर पूरा मतलब साउंड का इफेक्ट पूरा आ गया। तो देखिए इधर आपको दिख रहा होगा एनिमल्स। सिंपली आपको मैं एनिमल्स का साउंड सुना देता हूँ। मैं एनिमल्स पे क्लिक कीजिए। एनिमल्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्या मतलब सुनना है, मतलब आपको बिलाई का, कैट का, सिंपली बिल्ली का आपका आवाज़ सुनना है। तो सिंपली कैट पे क्लिक कर देना है। कैट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इंटरफेस है, उसका साउंड जितना भी होगा वो आ जाएगा। तो मैं आपको सुना देता हूँ। तो सिंपली मैं इस पे क्लिक करता हूँ, देखिए देख रहे हैं ना। ये जो कैट का जो जितना, बिल्ली का जितना आवाज़ है वो पूरा डिफरेंट टाइप में आ रहा है दोस्तों। आप जो चाहे वो ले सकते हैं। देखिए मैं कर रहा है। और देखिए इधर एक और है फनी का भी, आप जो चाहे टेक्नोलॉजी हो, देखिए ट्रांजिक्शन हो गया, नेचर हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, फनी हो गया, नोटिफिकेशन, एनिमल, ट्रांसपोर्ट, ह्यूमन, अनलिमिटेड है। इधर अनलिमिटेड ह्यूमन हो गया, वेयरफेयर हो गया, इंस्टॉलमेंट हो गया, लाइफ स्टाइल हो गया, गेम हो गया, म्यूजिक। आप जो टाइप का मतलब आप ले सकते हैं उसका साउंड इफेक्ट आप ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। कितना का, 1 सेकेंड 2 सेकेंड का, बस 1-2 सेकेंड का आप साउंड इफेक्ट ले सकते हैं।
अब दूसरा बताने जा रहा हूँ दोस्तों। अब दूसरा वेबसाइट क्या है, VDG। सिंपली आपको क्या करना है, VIDEEZY.com, VDG.com। तो इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूँ, इसमें और अच्छा मतलब मीम्स है और वीडियो नो कॉपीराइट वीडियो भी है। दोस्तों देखिए, जो भी नेचर का हो गया वीडियो, आपको जो ज़रूरत है वो डाउनलोड कर सकते हैं एकदम वीडियो को। जैसे आप शादी का, विवाह का कोई भी वीडियो एडिट करते हैं तो उसमें इसी में से मतलब बहुत से लोग एडिट करते हैं, बहुत से मतलब कैमरा जो स्टूडियो वाले जो होता है, बहुत से लोग इसी में से डाउनलोड करता है। ये जो है ट्रेंडिंग वेबसाइट है, ये नो कॉपीराइट का ट्रेंडिंग वेबसाइट, मीम्स साउंड इफेक्ट वाला, ये मीम्स वाला हो गया। तो आपको सिंपली मैं आपको एक दिखा देता हूँ, सिंपली आपको एक मैं ये दिखा देता हूँ। इस पर क्लिक कर दिया मैंने, इस पर आप देखिए ये सर्च ले रहा है। सर्च लेने के बाद देखिए दूसरा इंटरफेस आ गया। देखिए मीम्स ऊपर में आ गया, सिंपली आपको क्या करना है, देखिए इस पर सिंपली आपको क्लिक करना है, इस प्ले बटन पे। प्ले पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए, इसी से तो आप मोटिवेशनल वीडियो बनाते हैं दोस्तों। मोटिवेशनल वीडियो सब में आप तो देखते ही होंगे, छोटा मीम्स जो होते हैं वो इसी में से नो कॉपीराइट म्यूजिक डाउनलोड किया हुआ रहता है। तो दोस्तों आपका दूसरा वेबसाइट हो गया। अब तीसरा वेबसाइट मैं बताने जा रहा हूँ दोस्तों। तीसरा हो गया दोस्तों VIDEEVO.net। VIDEEVO.net पे इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली अब ये आ जाएगा, थोड़ा स्लो है नेट इसलिए मैं इसको फास्ट कर देता हूँ। सिंपली फास्ट करने के बाद दोस्तों आपको मैं A to Z बता देता हूँ। आप मीम्स, कोई भी मीम्स आपको चाहिए, मीम्स आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छे वाला आप साउंड इफेक्ट चाहिए कोई भी, जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि कंप्यूटर का कीबोर्ड का साउंड हो गया, वॉकिंग का हो गया, स्विमिंग का मतलब साउंड इफेक्ट चाहिए, और एयर का हो गया, वो जो भी आप लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, फर्स्ट का वेबसाइट में आपको बताया था, क्या था मालूम है, उसमें वीडियो, साउंड, इमेज, मीम्स A to Z उसमें भी था। और सेकेंड में मैं बताया था दूसरा नंबर पे, वो ओनली मीम्स के लिए था। दूसरा नंबर पे ये तीसरा नंबर पे है, ये ओनली फुटेज मतलब इमेज के लिए ये है, ये इमेज के लिए ट्रेंडिंग में रहता है ये। तो ये इमेज के लिए देखिए मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। ये भी वीडियो है, ये भी वीडियो कलेक्शन है। तो सिंपली आपको देखिए मैं आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए ये जो साइबर का जो हो गया, साइबर का जो मीम्स जो बोलता है, मतलब वो आप लोगों को देखते ही होंगे कि कोई भी हैकिंग का कोई भी मतलब काम करता है तो उसमें ये जो फुटेज आपको दिखाता रहता है मीम्स में, सेम यही आपको दिखाता रहता है, कैसे टाइप करता है, कैसे यही दिखाता रहता है आपको। तो यही मीम्स डाउनलोड करके वो ऐड किया रहता है। ये तो इसमें जितना भी है नो कॉपीराइट है दोस्तों, ऑन मतलब आप बेफिक्र होके आप ये मीम्स ये सब डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि मैं यूज़ करता हूँ इसलिए मैं बता रहा हूँ। और इसमें डिस्क्रिप्शन में भी दिया है कि नो कॉपीराइट वीडियो साउंड इफेक्ट। तो आज सिंपली देखिए ये ऊपर में आ गया दोस्तों। ये ऊपर में आने के बाद दोस्तों इसको सिंपली प्ले करना है। देखिए प्ले करने के बाद देखिए कैसा मतलब कोडिंग करेगा और टाइप करेगा। देखिए प्ले कर दिया मैंने। प्ले करने के बाद खुद चलने लगेगा, इसमें लोड ले रहा है तो फास्ट में कर देता हूँ इसको। थोड़ा नेट स्लो है मेरे इसलिए स्लो हो गया, मैं इसको फास्ट कर देता हूँ। आपको मैं A to Z आपको मैं हित के लिए मैं बता देता हूँ दोस्तों। मेरे को जो भी आता है मैं आपको शेयर करता हूँ और आपको मैं बताता हूँ। इससे मुझे क्या होता है, आपको खुशी मिलती है। आपको कुछ मैं अपने तरफ से मैं बताता हूँ आपको, तो मुझको खुशी होती है कि मैं आज एक नहीं 1000 लोगों को मैं ऐसा मतलब सिखा दिया, उससे मुझको मोटिवेट होता हूँ। तो सिंपली आपको ये क्लिक कर दिया, ये जो
नेट थोड़ा स्लो है। तो तीसरा नंबर का वेबसाइट ये हो गया है ना, तीसरा नंबर का वेबसाइट हो गया। अब सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, चौथा नंबर का जो वेबसाइट है उसका नाम है पिक्साबे, PIXABY, पिक्साबे। पिक्साबे पे क्लिक करना है। पिक्साबे पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो इसमें भी अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट हो गया, मीम्स हो गया, वीडियो हो गया, मीम्स वीडियो हो गया, इमेज हो गया, फुटेज और साउंड इफेक्ट हो गया, जो भी साउंड उसमें भी अनलिमिटेड मतलब ले सकते हैं दोस्तों। ये नेट थोड़ा इतना स्लो हो गया है कि मुझको भी परेशान कर दिया है, तो मैं आपको ये थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। फास्ट कर दिया मैं। तो आप देखिए पिक्साबे आ गया आपको होम स्क्रीन पे। पिक्साबे आ गया तो सिंपली आपको क्या करना है, देखिए इधर जो आपको दिख रहा है दोस्तों, इधर जो दिख रहा है आपको, इसमें पूरा दिया है। देखिए फर्स्ट में दिया है ऑल इमेज, सेकंड में दिया है फोटेज और सिंपली अब और थर्ड में क्या दिया है मैं दिखा देता हूँ। देखिए थर्ड में हो गया वेक्टोरी, मतलब कौन सा टाइप का लेना चाहते हैं, वीडियो, म्यूजिक, साउंड इफेक्ट, GI मतलब मीम्स, GIF मीम्स, यूजर्स, ये सब आप ले सकते हैं दोस्तों। तो मैं आपको सिंपली एक और मैं ट्राई करके दिखा देता हूँ। साउंड इफेक्ट में सिंपली मैं क्लिक कर देता हूँ। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब इधर आप किसका साउंड लेना चाहते हैं, साउंड किसका लेना चाहते हैं, तो साउंड सिंपली मैं बफेलो का लेता हूँ, BAFF, बफेलो का मैं साउंड इफेक्ट लेना चाहता हूँ। तो सिंपली देखिए बफेलो का नहीं आ रहा है तो मैं सिंपली इसको बैक कर देता हूँ दोस्तों। CAT कैट का मैं सर्च करता हूँ, कैट का सर्च करने पर देखिए दोस्तों आपको सिंपली ऊपर में आ गया है। ऊपर में आने के बाद दोस्तों आप सिंपली मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। देखिए इधर प्ले का जो आइकन दिख रहा है उस पर मैं सिंपली क्लिक कर देता हूँ। प्ले के आइकन पे क्लिक करने के बाद देखिए कैट का आवाज़ डिफरेंट टाइप का आवाज़ है इसका। जितना भी है पूरा कैट का ही आवाज़ है, बिल्ली का ही आवाज़ है, मगर पूरा फर्क है, A to Z मतलब फ़र्क है, मतलब सेम एक भी नहीं है। तो ये भी थोड़ा लोड ले रहा है, तुम देख रहे हैं ना। अब इसको सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, डाउनलोड करना है। तो सिंपली आपको इधर आके डाउनलोड कर लेना है, बस एक खेला ख़त्म। इससे ऐसे ही डाउनलोड करते रहिए और एडिट करते रहिए अपने वीडियो को, और एंगेजिंग बनाते रहिए और फनी। और आपको मतलब स्वागत अब। और आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, और आपको ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। चलिए आपको मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं दोस्तों, क्योंकि मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब करने पर दोस्तों मैं हर एक दिन हर एक टाइप का मैं वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा और आपको सिखाता रहूँगा हर एक दिन। तो जुड़े रहिए मेरे साथ, और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।